भैया ये रात को जलती है भैया जी। हाँ ये रात, ये शंकर बॉब के नाम से या शैनी पूरे। सो गाइज आज की हमारी जो स्टार्ट हो रही है वो हम लोग BS4 पे हैं RS 200 और मेरे साथ में है BS6 जो कि हमने अभी ली थी, जो वीडियो हमारी देखते से पता होगा। तो आज हम लोग ना एक साउंड कंपैरिजन करने वाले हैं, बिकॉज BS4 का और BS6 का साउंड में डिफरेंस है या नहीं है एक्चुअल में। तो आज हम यही साउंड चेक करेंगे। इधर बोब भाई ने अपना कैमरा लगा रखा है, इधर मैंने। तो हम लोग उसको लोकल स्ट्रीट में चलाएँगे सेकेंड गियर पर रख के, देखते हैं कितनी साउंड किसकी ज़्यादा रहती है, BS4 की BS6 की। सो इसी कंपेरिजन के लिए हम लोग निकल रहे हैं और ये उपदेश भाई हैं अपनी जिक्सर लेके मेरी। तो चलो हम लोग जो कंपैरिजन कर रहे हैं BS4 का और BS6 का कर रहे हैं RS 200 का, तो देखते हैं किसकी साउंड इसमें बढ़िया रहेगी। तो चलो चलते हैं एंड देखते हैं। तो चलो चलते हैं यार। ये फर्स्ट गियर है हमारा। ओहो RS की बात ही अलग है यार। आवाज आ रही है। क्या लाउड आवाज आ रही है यार। RS की इतनी लाउड आवाज विदाउट एनी एग्जॉस्ट, कुछ भी नहीं करा रखा है इसमें, कुछ भी नहीं है भाई। सामने और BS6 भी आ गई है। ओहो दोनों की साउंड काफ़ी ज़्यादा हद तक मैच हो रही है। ओहो लाउड हो गई है भाई BS6 की। भाई साहब BS6 निकल गई। ओहो भाई दिल्ली का मौसम हो चुका है थोड़ा थोड़ा अच्छा यार, काफ़ी सारी धूप के बाद आराम मिलता हुआ। तो गाइस अब हम हैं पहले गियर पे गाइस, ठीक है। ये भी BS4 और ये भी BS6। तो अब देखेंगे फर्स्ट गियर में और सेकंड गियर में गाड़ी कितनी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ बंदे मिल गए। जी भैया ये रात को जलती है भैया जी। हाँ ये रात, ये शंकर बॉब के नाम से या शैनी पूरे। हो सकता था, मैंने आप लोगों को इस वीडियो में दिखा दिया। बाकी एक बार ना हम लोग उसको खड़ी करके कंपैरिजन कर लेते हैं। ये BS4 है, ये BS6 है। मैं इसको पहले स्टार्ट करता हूँ, थ्रोटल देकर दिखाता हूँ कितना लाउड है, उसके बाद BS6 चेक करेंगे हम लोग।
काफ़ी ज़्यादा लाउड लग रही है। चलो अब BS6 चेक करते हैं हमारी। वो भाई थ्रोटल दो। तो गाइस इस वीडियो के लिए ना प्लीज़ हेडफोन लगा देना, बिकॉज क्या है ना, मुझे कंपैरिजन में पता नहीं लग रहा है ऐसे खड़े होके। आप लोग बता देना कि BS4 ज़्यादा लाउड है या BS6 ज़्यादा लाउड है। बाकी गाइस ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और मेरा वीडियो बनाने का हमेशा मोटिव रहता है कि आप लोगों को एक एक्चुअल आपको चीज़ बता दूँ कि कंपैरिजन के हिसाब से कौन सी बाइक आपको लेनी चाहिए। जैसे कि BS4 जो चला रहे हैं वो BS6 में जाना चाह रहे तो क्यों जाएँ, तो इसीलिए मैंने आपको एक डाउट चीज़ें के लिए बता दिया। बाकी प्लीज़ गाइस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे करो और आप लोग बेल आइकन को प्रेस कर देना और कमेंट करके बता देना कि किसकी साउंड ज़्यादा लाउड है